हेलो स्टूडेंट्स, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। वेलकम टू सी एस सॉल्यूशन। जस्ट अभी अभी HPNLU यानी कि हिमाचल प्रदेश नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी शिमला की तरफ से एक अपडेट सामने आया है फॉर द पोस्ट क्लर्क। इसका जो रिजल्ट था उसको दोबारा से किया गया है रिवाइज। देखिए आज की डेट में रिजल्ट को रिवाइज किया गया है। कुछ टाइपोग्राफिकल एरर था पिछले रिजल्ट में, उसको ठीक किया गया है। और एक न्यूज़ इन्होंने और दी है कि जो आपके टाइपिंग टेस्ट होंगे 4 से 12 जुलाई के बीच, उसमें अब आप अपना कीबोर्ड ले जा सकते हो। काफ़ी एस्पिरेंट की क्वारी थी कि कीबोर्ड अलाउड है कि नहीं। अब आपका डाउट क्लियर होता है, कीबोर्ड अलाउड है। जानते हैं डिटेल में। ये देखिए, दिस इज विद रेफरेंस टू द नोटिफाइड नंबर, ये आपका नंबर था। एंड इट इज हेयर बाई नोटिफाइड दैट द एंट्रीज रिगार्डिंग एप्लीकेशन नंबर ऑफ फ्यू कैंडिडेट कंटेंट टाइपोग्राफिकल एरर, द सेम इज करेक्टेड एंड अटैच्ड हेयर विद फॉर रेफरेंस ऑफ द कैंडिडेट। पिछले रिजल्ट में कुछ इनसे गलती हुई थी, शायद कुछ टाइपोग्राफिकल एरर था एप्लीकेशन नंबर के साथ, उसको नहीं ठीक कर दिया गया है। और इन्होंने एक नोट दिया है कि नोट ये है कि आपका जो कीबोर्ड है अलाउड है। कैंडिडेट कॉल्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ड्यूरिंग 4/7/2022 से लेकर 12/7/2022 आर अलाउड टू ब्रिंग देयर ओन USB कीबोर्ड। काफ़ी अच्छी बात है, कैंडिडेट अपना कीबोर्ड ले आ सकते हैं। लेकिन जो कैंडिडेट आज गए होंगे, पता नहीं शायद वो अपने कीबोर्ड ले गए होंगे कि नहीं ले गए होंगे, उनके साथ तो गलत हो गया होगा। लेकिन आज के बाद जो भी कैंडिडेट जाएंगे वो अपना कीबोर्ड लेके जाएंगे। विश यू ऑल द बेस्ट फॉर टाइपिंग टेस्ट। एंड जो भी पेपर टाइपिंग आते रहेंगे आपको टाइम टू टाइम चैनल पे मिलते रहेंगे। जैसे कि मैंने आज 4 जुलाई का पेपर अपडेट कर दिया है चैनल पे, टेलीग्राम पे एंड कम्युनिटी पोस्ट पे, आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो में फिलहाल ये अपडेट है कि रिजल्ट को दोबारा से रिवाइज किया गया है। आप दोबारा चेक कर सकते हैं कि आपका रोल नंबर रिजल्ट में है कि नहीं। अगर आपका रोल नंबर रिजल्ट में नहीं हो तो आप HPNLU को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सी यू सून इन नेक्स्ट वीडियो विद न्यू कंटेंट, न्यू अपडेट, न्यू नॉलेज। एंड इसकी PDF आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। एंड टेलीग्राम का लिंक कहाँ मिलेगा? वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे। Go to video description, join Telegram channel, and you will access this PDF. Thank you. Have a nice day.